तो हेलो दोस्तों, वेलकम माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों मैं जा रहा हूँ बृहस्पति कुंड। देखिए पहाड़ी बस से बहुत अच्छा सीन है, इधर पे दिखाता हूँ दोस्तों आपको। चलिए चलते हैं। इधर से जाना नीचे। तो दोस्तों हम पहुंच चुके हैं। आप करिए इधर पे दिखाते हैं बृहस्पति कुंड। आपको कैसा लगेगा तो लाइक करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो आपको दिखाते हैं बृहस्पति कुंड का नजारा। कुंड तो आपको दिखाते हैं, ये देखिए। रानी महल है।